हेलो गाइस, ये मेरा सेकंड ब्लॉग है। सो मैं बाज़ार जा रहा था। आज मैंने सोचा ब्लॉग बना लेते हैं, तो ट्राई कर लिया वापस ब्लॉग बनाने का। चलो चलते हैं। ज़्यादा ब्लॉग बनाना आता तो नहीं है, पर चलो फिर भी लेट इट बी। आज हम रेलवे से सीधा ऊपर जाते हैं। आज हम यहाँ पे एक चौक है, वहाँ से ऊपर जा रहे हैं। लास्ट टाइम चौक को मैं नाम लिया था, चौक का नाम लिया था भाई, मेरे ब्लॉग में कॉपीराइट आ गया था। सो आज मैं नाम ही नहीं ले रहा किसी चौक वगैरह का। आज हम सीधा चल रहे हैं, आप भी इंजॉय करो जगह का। गाइस, अगर इसे बाज़ार में लेके निकलो तो रिएक्शन अच्छे आ जाते हैं। आज मेरा फास्ट करने का मन भी नहीं कर रहा, सो आज धीरे धीरे चलते हैं। इसे पता नहीं क्या इशू आ रहा है भाई। ये बीच में बंद हुए जा रही है खुद ही। पर हमें तो भी शर्म है, हम तो भी शर्म है। ये देखो गाइस गाड़ी। इसी जगह से निकले तब वापस इसी जगह पे। भाई ये बाइक नहीं है, हल्का। तो मेरा तो काम हुआ नहीं, गई जो मैं काम करने आया था। आप बाज़ार से चलते हैं, एक राउंड मार के गेट टू वापस। साउंड चेक करो गाइस, साउंड। कटरा की सेकंड लाउडेस्ट बाइक है शायद। फर्स्ट तो एक निंजा 300 है। पर इसको चलाने का भाई जो मज़ा है, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता जब तक आप खुद नहीं चलाओगे तो। ज़्यादा फास्ट भी नहीं चलेंगे यार।
गया था। मैं सोच रहा हूँ 2 या 3 दिन तक मैं अपने फ्रेंड्स के साथ मतलब घूमने वगैरह जाऊँ। तो अब तो आज राइड ही चलूँगा। इसे पता नहीं कहीं इसके ज़्यादा स्पीड पर खुद ही ऑफ हो रही है। ऑयल वगैरह भी इसमें पड़ा हुआ, बट फिर भी एक बारी तो ये पुलिस वालों के सामने बंद हो चुकी है, दूसरी बारी का पता नहीं क्या करेगी क्या नहीं, इसलिए अब इधर से धीरे ही चलते हैं। क्योंकि जब मैं पहले आया था तो पुलिस वाला ऊपर भी आ गया था, कि उसके सामने बाइक रुकी और जब स्टार्ट हुई ना उसकी इतनी लाउड आवाज़ आई। पुलिस वाला 2 पुलिस वाले खड़े थे यहाँ पर, ये आप देख सकते हो राइट साइड पर। यहाँ पे वो दोनों मुँह के ऊपर ही आ गया था, इसलिए अब ज़्यादा पंगे नहीं करते हैं, दूसरी साइड चलते हैं और एक ब्लॉग बनाते हैं अच्छा सा चलते हैं। क्योंकि इस टाइम रात को ठंड भी इतनी ज़्यादा ही है। पता नहीं भाई क्या हो रहा है, इसलिए खुद ही ऑफ हो जा रही है। आज मज़ा नहीं आ रहा इतना, जिसको इसे ऐसे नॉर्मल चलाने का मज़ा आता है जब ऑफ नहीं होती। सिर्फ आज रास्ते एंजॉय करो। कटरा का एक पुल, यहाँ पे पुलिस वाले खड़े नहीं होते थे, बिकॉज यहाँ से 1-2 बंदे नीचे छलांग मारने की तैयारी हो गए थे, तो पुलिस वालों ने पकड़ लिया। उसके बाद से रेलवे पुलिस यहाँ पे खड़े भी नहीं होती थी 5 सेकंड के लिए। बाजार से तो मैं घूम के आ गया, अब मैं आपको पूरा गोल टूर करवा रहा हूँ। आगे रुक के मैं आपको इसकी डेविल है इस चेक कराता हूँ भाई, इतनी प्यारी लगती है ना ये। सिर्फ बाइकर मेरी बात से एग्री करेंगे, बाइक प्यार है भाई बाइकर्स का। मेरे भाई से तो पूरी फॉग फॉग हो गई है, इतनी ठंड है इस टाइम कटरा में।
ये है रेलवे, मतलब नीचे वाली साइड से। वो तो आपने ऊपर से उसका फ्रंट से ही देखा होगा ना, ये बैक साइड से है। मतलब छोटा वगैरह था मेरे को, गाड़ी वगैरह की ड्राइव मैंने सभी तरह से ही सीखी है, बाइक वगैरह कार वगैरह सब। मैं घर से चुरा के, मतलब जब घर वाले घर पे नहीं होते तो मैं बाइक वगैरह या गाड़ी वगैरह लेके यहाँ पे आ जाता था खुद ही। थोड़ी सी तो चलाना आती थी पहले की। अरे फिर से ऑफ हो गई भाई, पता नहीं इसे क्या हो रहा है। इसलिए मैं पहले यहाँ पे आया था ना, ये पूरा हेलीपैड भरा हुआ था, यहाँ पे सिर्फ बाइक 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 ही थी। ये अपना फेवरेट हेलीपैड। जब हमारे किसी फ्रेंड वगैरह का बर्थडे होता है तो सारे यहाँ पे आते हैं भाई, केक वगैरह लेके सब उसे मतलब पूरा गंदा करके बेचते हैं। आपको बाइक की लुक चेक कराता हूँ गाइस। ये चेक करो गाइस, पूरी डेविल आई, आप चेक कर सकते हो। इससे प्यारी चीज़ कोई नहीं है भाई, लड़की से ज़्यादा ये प्यारी है। और आप ये सामने चेक कर सकते हो, ये वैष्णो देवी है सामने जो आपको माउंटेन्स दिख रहे हैं। यहाँ पे रेलवे है एंड ये है पूरा रोड। उस वाले पे जब पीएम उतरे थे, जब इस रेलवे स्टेशन का उद्घाटन हुआ था तब वहाँ पे पीएम उतरे थे एंड यहाँ पे उनके साथ थोड़े वो उतरे थे। आप बाइक चेक करो सिर्फ यार, इसको देख के मन नहीं भरता, जितना देखोगे आप ये उतनी अच्छी लगेगी आपको। साइड से चेक करो भाई, रेड है इसके साथ एंड इसका एग्जॉस्ट चेक करिए, इतनी साउंड है भाई इसकी, फुल लाउड बाइक। चलो अब इतने पास तो आएंगे, अब घर पे निकलते हैं, नहीं तो घर वालों से भी बातें ही सुननी पड़ेंगी। जिस टाइम यहाँ पे पीएम उतरे थे उस टाइम ये पूरा, उसके बाद मतलब बंदे यहाँ पर गाड़ी वगैरह की ड्राइव वगैरह मतलब करने आते थे। फिर उसके बाद ना यहाँ पे रेलवे पुलिस वगैरह ने ये पूरा बंद कर दिया था। उसके बाद यहाँ पे कोई नहीं, फिर जो यहाँ पे आता था उसे डांट वगैरह पड़ती थी। अब इन्होंने थोड़े टाइम पहले यहाँ पे वापस ओपन कर दिया, बट पता नहीं क्यों। एंड अब बंदों ने यहाँ पे अपनी बाइक्स वगैरह लेके आते हैं, आधे रील्स वगैरह बनाते हैं, आधे कुछ कर रहे होते हैं। और सबसे मेन बात भाई, यहाँ पे बंदे हेलीपैड्स के ऊपर क्रिकेट खेलते हैं, कोई मान सकते हैं क्या? इसमें रेड बाय द वे मैंने सिर्फ आपको इसकी एक मतलब सिर्फ रेड लाइट दिखाई है। रेड लाइट इसमें कूल लगती है, इसमें दो लाइट्स होना, और इसकी दूर की रिफ्लेक्शन के लिए इसमें वाइट लाइट है। ये तो क्या गाइस, अपन को सिर्फ मज़ा लेना है। बाइक फिर से तो ब्लॉग बना के तो मैं घर पे आ गया था, बट मैंने बताया नहीं तब मैं हेलमेट वगैरह उतार रहा था। तो हेलमेट वगैरह उतारने के बाद ये देखो बालों की शक्ल, आप बाइक चेक करो, ये बाइक लगी है, ये स्कूटी। अभी हमारी एक बाइक हो रहा है, वो RTR, वो एक्चुअली यहाँ पे है नहीं, वो मामू लेके गए हैं। सो वो भी 2-3 दिन तक आ जाएंगे, तो 2-3 दिन तक हम भी घूमने का प्लान बना रहे हैं फ्रेंड्स वगैरह सब। तो 2-3 दिन बाद मैं भी मैं उस पर व्लॉग करूँ, या तो ये जो सामने स्कूटी लगी है मैं इस पर व्लॉग करूँगा। ये तो अभी यहीं पे खड़ी रहेगी थोड़े दिन तक, क्योंकि हम थोड़ी कम लाउड बाइक चलाएंगे। इतनी लाउड बाइक से थोड़ी, मतलब आप समझ सकते हो, बट बाइक तो कूल है भाई। तो चलो गाइस, अब आपको नए ब्लॉग में मिलेंगे।